1 2 3 स्टार्ट। ओहो हो, बाय बाय। ओहो, क्या बैकग्राउंड में म्यूजिक बज रहा है। और हम ऊपर जा रहे हैं अभी, वाह। और ग्रैंडपा को देखो, बाय बाय ग्रैंडपा। इस गेम प्ले के बाद में तुझे कभी नहीं। तो हे व्हाट्सअप गाइस, कैसे सब सभी लोग को उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे। तो गाइस आज हम खेल रहे वापस से ग्रैनी चैप्टर 2। और हमने पिछली वाली वीडियो में किया था डोर एस्केप। इस वाली वीडियो में हम करने वाले हेलीकॉप्टर एस्केप कंप्लीट। तो आज की वीडियो चलो शुरू करते हैं। चलो जल्दी जल्दी हो जा बे। हमारा डे 1 आ चुका है अभी। और हमारा जो बंदा है वो गहरी नींद से उठ चुका है। तो गाइज इसके लिए मैं बता दूं क्या क्या लगने वाला है। तो गाइज हमें इसके लिए पिक्चर्स और स्टन गन और एक उसको क्या बोलते हैं मैं बताऊंगा आपको वीडियो में। ओ डोर लॉक मिल गया, यस डोर लॉक उठा लो। हम क्या करते हैं अभी, इसको खोलो, इसको ऐसे नीचे बैठ जाओ। अभी देख, आजा ग्रैंडपा, अभी जल्दी आजा ड्राम में। ओ यस, अभी उठो जल्दी, इसको बंद करो, लगा दो डोर लॉक, यस। अभी जल्दी जल्दी ऊपर हम क्या मिलता है, इधर क्या है। ओ बोट की नहीं चाहिए भाई, अभी कुछ अच्छा दे दो। स्टन गन मिल जाए, स्टन गन। ओ हैंड व्हील जब चाहिए तब नहीं मिलता भाई, हैंड व्हील कभी भी। गैसोलीन कैन, ओ डक्ट टेप, इसकी भी ज़रूरत है हमें। तो हम पहले से उठाते। अबे उठ जा, ग्रैंडपा आ जाएगा भाई। हाँ चलो डक्ट टेप, इधर क्या है, अंदर कुछ भी नहीं। डक्ट टेप को उठाओ, ड्रॉप करो, इधर क्या है अंदर। ओ यस भाई साहब, लक आज का अच्छा है। अभी आजा ग्रैंडपा, अभी मजा चकाऊंगा तुझे। गाइस मुझे आगे जाने में डर लग रहा है थोड़ा, क्योंकि ओ भाई अभी आजा, मैं आगे जाऊंगा और जाना नहीं। यस आईसीयू के बच्चे, अभी कैसा लगा तुझे, मैं आईसीयू में भेज दिया। ओ डक्के पेस मिल गई थी हमें, डक्के तो हो भाई, नीचे कैसे गिर गए। चलो ऊपर जल्दी, इधर ढूंढते क्या है, कुछ भी नहीं, इधर कुछ भी मिल जाए कुछ तो अच्छा। ओ ये लगता है हमें हेलीकॉप्टर मेनू, ये नहीं लिया तो हमारा हेलीकॉप्टर एस्केप कैसे पूरा होगा भाई। इधर ओ एक पिक्चर भी मिल गई। ओ डोर हैंडल, पिछली बार इधर ही मिल गया था हमको डोर हैंडल। इधर एक पिक्चर मिल चुकी है, इसको ड्रॉप करो इधर, इधर एक है, जल्दी जल्दी इसको भी लो, ड्रॉप करो इधर। अभी हम हाथ में स्टन गन लेके भागेंगे, ओ वरना ग्रैंडपा आ गया तो हमारी बुद्धि बाहर निकाल देगा। मैं इसको बुला लूं क्या ऊपर, आजा भाई, आजा जल्दी आजा।
मेरे पास बिल्कुल भी वक्त नहीं है। आजा। आईसीयू के बच्चे, तुझे पहना दिया मैंने, तुझे पहना दूंगा कच्चे। नीचे चलो। अभी हमें इसकी भी ज़रूरत है, हमें एक ग्लास फ्यूज, इसको भी हम पहले ऊपर डाल के आते। अबे यस, इसको भी लिया मैंने। जल्दी ऊपर चलो, हमें मीट का भी पीस चाहिए। इसको इधर ड्रॉप करो। इधर क्या है ढूंढते पहले, क्या है भाई? यस, कटिंग पिलर्स, कटिंग पिलर्स की ज़रूरत है। इधर क्या है ढूंढते हैं, कुछ भी नहीं। ये मीट लो, नीचे चलो। अबे स्टन गन आ जा भाई हाथ में। अभी थोड़ा बहुत डर है। और एक पिक्चर, उधर है भाई। ग्रैंडपा किधर है तू? पीछे से आके धप्पा मत कर। इधर क्या है? अभी रेंज मिल जा भाई। यस, ग्रैंडपा जा रहा है। What does that show? पिछली बार भी यही मिला था। क्रोबार लाते हैं अभी। क्रोबार इधर ही ड्रॉप किया था मैंने। चलो जल्दी, अभी हम इधर से ऊपर चलते हैं। ग्रैंडपा अभी तक जिंदा नहीं हो गया होगा ऐसा लग रहा है। इसको खोलो, इसको खोलो अंदर। यस, ये बंद है। पैडलॉक की पिछली तरह, पिछली जैसे, मतलब पिछले गेम में जो सब कुछ ऐसे मिल रहा था। ये देखो, इसको हमने, ओ भाई ग्रैंडपा जा रहा है भाई, जान दो उसको नीचे।
अभी हम क्या करते, पहले ऊपर का सब काम निपटाते हैं जल्दी जल्दी। चलो अभी जो भी हमने ले लिए हैं इसको पहले ऊपर जाके डाल देता हूँ। चलो भाई ड्रॉप नीचे अभी ले ले। हाँ ये क्या है भाई? इसको दबाओ कुछ नहीं होगा ना। उस कैमरा की फुटेज भी दिखती है। रुको मैं पहले सब कुछ डाल देता हूँ जल्दी। अरे बस बचा है तो भाई ये तो ओ भाई ये तो ओ भाई साहब। अरे क्या ओ यस इससे हम कैमरा भी चेंज कर सकते हैं। देखो ग्रैंडपा किधर है मैं देखता हूँ अभी। ओ इधर भी नहीं है, इधर भी नहीं है। अबे तो इसकी कैमरे खराब कर देता हूँ मैं। ओ देखो नीचे भाई सब दिख गया। चलो हम पहले ऊपर चलते भाई, ये खेलने का वक्त नहीं है। इधर खोलो, इधर हमें लगाने होते पिक्चर्स। समथिंग इज मिसिंग हियर। AI ग्रैंडपा की पहली पिक्चर। अभी AI दूसरी पिक्चर, नहीं तीसरी है। ये तीसरी हो गई और ये दूसरी हो गई। What the fuck? ये खुल गया। अबे हाँ इधर हमें चाहिए होती है स्टन गन। अभी मुझे नीचे जाना पड़ेगा वापस से। अभी ग्रैंडपा नहीं है ना नीचे, में देख लेता हूँ भाई साहब। अभी तक मैं एक भी बार नहीं मरा हूँ। अभी क्या करते हैं हम इसी शॉर्टकट से नीचे चलते हैं। नहीं इधर ही है ना वो स्टन गन। ओ गैसोलीन यस। ओ भाई ग्रैंडपा सो रहा है। स्टन गन मिल जावे। स्टन गन चाहिए मुझे, स्टन गन चाहिए। स्टन गन दे दो भाई कोई तो मुझे। इधर से मुझे लगता है ग्रैंडपा ऊपर चला गया है। अबे स्टन गन के इधर ड्रॉप कर दी मैंने। ओ भाई मिल जा वरना मेरा बस स्टन गन। वो फेस की स्टन गन कहीं ऊपर तो नहीं है। चलो ऊपर भी देख के आता हूँ। ये देखो इधर गिरी हुई है और मैं ढूंढ रहा हूँ। अबे हाँ ग्रैंडपा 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 किधर हो ग्रैंडपा? कहीं अंदर तो नहीं हो? ओ भाई साहब, ओ भाई शॉट दबाया था मैंने। यही तो गलती होती है हर बार यही गलती होती है मेरे हाथ से। दूसरा डे मुझे कंप्लीट करना था पहले ही डे में पूरा, पर क्या कर सकते हैं। चलो जल्दी अभी जल्दी वो काम कर देते गाइस। अभी ग्रैंडपा के कोई ड्राम में नहीं चलेंगे। ओ भाई अभी प्लेयर कितना स्लो चल रहा है।
ओ भाई ग्रैंडपा नहीं है, तो चलो ऊपर चलते हैं। मुझे लगा डोर बंद है मतलब ग्रैंडपा होगा। तो अभी हमें क्या करना है, ये जो ये 3 आ रहे हैं ना, इसको हमें स्टनगन से, ओ भाई इसको इसके ऊपर थोड़ा निशान लगाना। ओ भाई ओ भाई अभी इधर ही रखने तो आएगा ऊपर ना, आ जल्दी यार, एक को मार दिया, देख सकते हो आप, ठीक है। ओ इधर शॉटगन के अंदर में तेरा एमो निकलते हैं, ये देखो। ओ भाई ये देखो इतनी एमो, पर घर में इतनी एमो तो नहीं है। यस इसको बोलते हैं प्रो। ओ नहीं अभी अभी प्रो बोला था। ओ नो ओ भाई यार भैंस के बेस को कुछ अबे कितना लग गया बे, अभी इधर ही रखा हुआ, अभी आएगा ना ऊपर। अबे भैंस के भाई आप जल्दी लग गया, अभी आने दो उसको। हां इधर ही ड्रॉप कर इसको भी, ये खुल गया। अभी हमें इधर लगाना है ग्लास फ्यूज, वो इधर नहीं जाना, एक ट्रैप बिछाया हमारे लिए। जल्दी जल्दी चलो भाई, ग्लास फ्यूज मैंने इधर इसकी, ये रही ग्लास फ्यूज भी, इसको ले चलते ऊपर जल्दी जल्दी चलो, इसको लगा दो इधर। अभी ये देखो, और गाइस ये देखो हमारा हेलीकॉप्टर, इधर से कूद नहीं सकते क्या? अभी इसको हमें, अबे इसकी तो पंखुड़ी टूटी हुई है, हम देखते इधर क्या लगाना है। ओहो फिक्स करना है इसको, हम चले। अबे चालू हो जा नूड। अभी चलो नीचे, अभी हमें क्या क्या चाहिए। हाँ मैंने पढ़ा था कि इसको हम डक्ट टेप से जोड़ सकते हैं, तो हमने डक्ट टेप नीचे ही डाली है। और इसको की भी चाहिए होगी हेलीकॉप्टर की, और होती भी है हेलीकॉप्टर की भी चाहिए। ये मुझे लग रहा है मिलिट्री वाला प्लेन है, अबे कुछ भी बोला, हेलीकॉप्टर प्लेन भी बोला, वाह। और इधर फ्यूल भी डालना पड़ेगा गैसोलीन से। चलो डक्ट टेप पहले नीचे ही, वो तो बहुत दूर। ओ एक आइडिया है ना मेरे पास, ये डोर पता है किधर खुलता है, इस डोर को खोलो, अरे देखो इधर खुलेगा, हाँ बहुत पास है। स्टनगन स्टनगन, ओ स्टनगन आ गई, ये एमो भी स्टनगन की। जल्दी नीचे चलो, ग्रैंडपा इधर तो नहीं है, डक्ट टेप इधर है, इसको ऊपर डालो। चलो ऊपर इधर ही ड्रॉप कर देता हूँ, क्योंकि सब कुछ हम अभी लाएंगे, क्योंकि टाइम बहुत कम है और मुझे जल्दी से जल्दी इसको करना है Oh my god! Wow!
तो गाइस अभी हेलीकॉप्टर इसके कंप्लीट करते हैं हम। ये लाई मैंने हेलीकॉप्टर की, और इधर पड़ा है गैसोलीन कैन। पहले गैसोलीन भरते हैं। जल्दी भरो गैसोलीन। इसको भी पकड़ के रखना पड़ता है हमें, उधर ही जाके फिर वहाँ पे फिल हो जाती है। तो वो फिल हो गया। अभी डक टेप लाते हैं। डक टेप। ओ ग्रैंडपा को देखो, उधर खड़ा है वो। हमको उससे कोई मतलब नहीं है अभी। चिपकाया हमने। और गाइस हेलीकॉप्टर एस्केप करने के लिए तैयार हो? चलो। अंदर बैठो। 1 2 3 स्टार्ट। क्या बैकग्राउंड में म्यूजिक बज रहा है। और हम ऊपर जा रहे हैं अभी। वाह। और ग्रैंडपा को देखो। बाय बाय ग्रैंडपा। इस गेम प्ले के बाद मैं तुझे कभी नहीं मिलूंगा अभी। तो गाइस हेलीकॉप्टर एस्केप कंप्लीट हो चुका है। तो गाइस इस वीडियो को लाइक कीजिए। आज का लाइक है 100 लाइक्स। और सब्सक्राइब भी कीजिए, और बाजू वाली घंटी को भी टांग से दबा दीजिए। तो गाइस इस वीडियो में इतना ही। मिलता हूँ मैं आपको अगली वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय। तो गाइस फाइनली हमने ग्रैनी चैप्टर 2 के तीनों एस्केप कंप्लीट कर दिए। तो आप कमेंट में बताइए हम कौन सी गेम खेले। जल्दी बताओ कमेंट में।